हेलो गाइस, तो आज हम अर्जुन महेंद्र ट्रैक्टर की सबसे बाहर से निकालने वाले हैं, अंदर वाल के बाहर। तो गाइस पहले हम देखते हैं कि ये अर्जुन महेंद्र ट्रैक्टर अंदर वाल के निकलेगा या नहीं। तो इससे भैया ट्रॉली जोड़ेंगे, ट्रॉली नहीं निकली जोड़िए इसके पीछे तो जोड़े ट्रैक्टर लाएंगे। तो देखते गाइस। गाइस से चल तो रहा है तो यार, चलो जल्दी कीजिए। तो गाइस ये धीरे आगे चल तो रहा है, निकल रहा है। हम इसकी स्पीड बढ़ा दें गाइस ताकि आगे निकल सके। 5 स्पीड हो रही है, इसमें 2500 करते हैं। भाई 25 स्पीड हो गई है। भाई ये तो खाली नहीं चल रहा, ट्राली लेके चलेगा। तो भाई साहब हम ट्रैक्टर बुलाते हैं तो कोई थोड़ा सा लगा भाई लगना भाई ये चीज़ें चलाना है। तो भाई हम नहीं पाऊंगा या मैं तो ट्रैक्टर लाऊंगा निकाल लेंगे। भाई हम दोनों ट्रैक्टर ले लेते हैं। कमाल पागल है, देखो भाई, कमाल पागल है, देखो भाई, बहुत गंदी गंदी वीडियो बनाता है। तो अभी इसकी बना दी कोई वीडियो कर लेता है। और वो भी बेकार वाली है ना, हम नहीं करेंगे इसकी वीडियो बनाएंगे। मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी मत करना, बस मेरी साथ भी करना और मेरे मम्मा के कमेंट मेरे लाइक और सब्सक्राइब इसलिए कमेंट इसके लिए तो मैं इतना से भी बना दूँ पागल ये
uminom. Ay, Ikaw kay, kamu kaya